सड़क किनारे एक बूढ़ा आदमी बैठा था। कपड़े मैले, आंखें धंसी हुई, पर हाथ में एक कागज की तस्वीर थी। एक छोटा बच्चा गोद में बैठा और पीछे लिखा था, मेरा बेटा, मेरा अभिमान। लोग आते जाते देख रहे थे। किसी ने 10 रुपए डाले, किसी ने अनदेखा किया। तभी एक लड़का रुका और पूछा, बाबा आप यहाँ क्यों बैठे हैं? बूढ़े ने कांपते हुए कहा, बेटा एक वक्त था, मैं स्कूल का हेडमास्टर था। मेरी पहचान थी, इज्जत थी, मेरी एक ही औलाद थी, रजत। उसका सपना पूरा करने के लिए मैंने अपनी जिंदगी गिरवी रख दी। खुद साइकिल पर चला ताकि वो कार में बैठ सके। मैंने भूखा रहकर उसे MBA कराया, विदेश भेजा, और जब वो कामयाब हुआ तो मैं बेकार हो गया। लड़के की आंखें भर आईं, बोला, क्या वो अब भी बात करता है आपसे? बूढ़ा थोड़ा मुस्कुराया, हर साल एक बार पैसे भेज देता है, लेकिन मैं वो नहीं चाहता। मैं चाहता हूं बस एक बार फोन पर वो मुझे पापा कहे, एक बार पूछे कैसे हो। लेकिन शायद अब उसके कॉन्टैक्ट लिस्ट में मैं सिर्फ एक पुराना नंबर बनकर रह गया हूँ। इतना कहकर वो बूढ़ा चुप हो गया। लड़का थोड़ी देर बैठा रहा, फिर जाने लगा। पीछे से बूढ़े ने धीरे से पूछा, बेटा तू कल भी आएगा ना? लड़का कांपते हुए बोला, हाँ बाबा, मैं कल भी आऊंगा, और शायद एक दिन मेरा बाप भी मुझसे यही सवाल न पूछे। इसलिए आज से मैं बदल जाऊंगा। सीख, माँ बाप को पैसे नहीं चाहिए, उन्हें वो बेटा चाहिए जो हर शाम आकर पूछे, खाना खाया पापा? आज अगर तुमने माँ बाप को खो दिया तो यकीन मानो कोई ऐप, कोई कॉल उन्हें वापस नहीं ला सकता। अगर यह कहानी दिल में उतर गई हो तो इतना शेयर करो कि हर बेटे को उसकी आवाज में अपने पापा की पुकार सुनाई दे। कमेंट में एक बार जरूर लिखो, माँ बाप सिर्फ इज्जत नहीं खुदा होते हैं। अगर ये कहानी आपके दिल तक पहुंची हो तो इसे इतना शेयर कीजिए कि कोई भी बेटा कभी अपने माँ बाप को अकेला छोड़ने की गलती न करे। एक छोटा सा शेयर किसी बूढ़े माँ बाप की आंखों में उम्मीद लौटा सकता है। ऐसी ही दिल छू जाने वाली सच्ची कहानियों के लिए हमारे फेसबुक पेज कॉमेडी को जरूर फॉलो करें, जहां हर रिश्ते की खामोश सिसकियों को आवाज दी जाती है। अगर आप भी अपने माँ बाप से दिल प्यार करते हैं तो कमेंट जरूर करें, आई लव यू मॉम डैड।